वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज हम वापस से खेलने वाले हैं लोन वुल्फ। चलिए शुरू करते हैं। लोन वुल्फ लगाता हूँ, ये लग गया और शुरू करते हैं। तो शुरू हो चुका है, देखते हैं जीतेंगे हारेंगे। हारूंगा तो पता नहीं वीडियो डालू ना वन लेगा बंदा कैसा है, सही लग रहा है मुझे तो। आइसक्रीम वाला ठंड में आइसक्रीम नहीं खाता। तो भाई भागो, गूगल भी नहीं भाई। अरे भागता वाला उसको पता नहीं है, एंटन भी खरीदी उसने। पहला राउंड हमारे नाम। ओपी ओपी अबे भाई पहला राउंड ही अपने नाम है, हो चुका है। टैप चाहिए मेरे को लग गया। देखा, बोलते ही लग गया। गरीना को पैसे खिला रखे। गरीना ओपी। अब हम लेंगे डबल ऑम। नहीं डबल ऑम नहीं, बच्चा रो रहा है। रो जाएगा ना बच्चा। ओम बड़ी गंदी चलाता हूँ, मज़ा आता है। गंदी नहीं, अच्छी चलाता हूँ। इससे भी यूएनपी से ही मेरी राउंड होगा। अबे हाँ, मैंने यूएनपी भी क्यों खरीदी? अबे बैठा क्यों नहीं है? बैठा ही नहीं मेरा कैरेक्टर, अजीब। तो कोई बात नहीं, रश करेगा मेरे खाने में। रश करने वाला बंदा, रश करने वाला दोनों मिला के बोलेंगे बहुत अच्छा खेलना शुरू कर दिया। तो अभी क्या करना है? तो लोन वुल्फ में कब से मैं लोन वुल्फ की मेरी जो एक वीडियो आई थी उसमें भी मैंने लोन वुल्फ किया। तो लोन वुल्फ ही खेलेंगे क्या? बाद में खेलेंगे बाद में कभी CS वगैरह खेलेंगे। कल मैं CS की नेट ही नहीं चल रहा था। 4-0 हो जाएगा ये बेचारा। एक राउंड हार जाऊँ क्या? चलो हार जाता हूँ, खुशी दे देता हूँ। खुश रहो भाई, तुम खुश रहो। ये गलत काम किया, होम ले लिया उसने। अब मैं नहीं दे रहा खुशी। चलो यहाँ से। पता चल रहा है क्या कुछ? बंदे को पता तक नहीं चल रहा होगा कहाँ से गोली पड़ी। मोड दिखाता हूँ। हाँ कैसी लगी? ओह शिट, बिना हेल्थ को हील करे उसको पेल। स्क्रीनशॉट आ गया। अबे पीछे से आएगा क्या? नहीं, मुझे इतनी सी ही हेल्प क्यों नहीं है? आजा, पीछे से आएगा मेरे। ओह शिट, अबे यार घटिया चैलेंज मिला। चलो अब खुशी नहीं देनी। अब मारते हैं उसको। आजा सामने आओ। चलो भाई, सामने से लड़ूंगा, नहीं मारूंगा। गेम लैग हो रहा है। गरीना चीटिंग, गरीना
तुम चीटर हो। अबे यार देखना गेम लैग हो रहा है जीत। मैंने स्टार्टिंग में बोला था इतनी अच्छी होम चलाता हूँ मैं। गेम लैग हो रहा है, क्या करूँगा मैं। होम अच्छी चलाता हूँ, किसी भी ओनली होम चलाता हूँ। क्या कर रहा हूँ, से कर रहा हूँ। हाँ पीछे प्ले नहीं है मैं। अबे ग्लू नहीं लगती है। हील हो जा। ओ भाई आज की थी। चलो लॉबी में जाके वो कर दूँगा मुझे खत्म। तो लॉबी में चलते हैं। तो आज की थी वीडियो पसंद है उसको लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब सब कुछ करने में। आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय।